अस्सलाम वालेकुम। खुश खांसी की वजूहात में गला की खराबी, ज़ुकाम या ये टॉन्सिलाइटिस या फ्रिंजाइटिस, लेरिंक्स, ये एयर पाइप की सोजश या खुराक की नाली की सोजश, फ्रिंजाइटिस, ये एयर पाइप लरिंजाइटिस, या गला वैसे ख़राब होना, या इवन ब्रोंको निमोनिया होता है, वो टिपिकल निमोनिया, उसमें भी खुश खांसी हो सकती है। तो या केरा गिरना, उसकी वजह से भी खुश खांसी आ सकती है। या कुछ दवाइयाँ, अद्वियात जिनमें जैसे कि एलेना बीपी की मेडिसिन है, कुछ नैला पील, जेस्टर वगैरह, ये उनकी वजह से भी हो सकती है। थैंक यू।